is basically which is supported by a column beneath the like slab. There is a column and it is called flat slab. Like in normal slabs, the slabs are supported by beam on the four sides and the beam are supported by the column. But flat slab is like alone supported by the column beneath it. So. Okay, and what are the types of flat slabs? Sorry, I can't recall it right now. Okay, you don't know about that one. You don't know about flat slab, right? No, sir. Okay, and there is a conventional slab. What are the types of conventional slab? Sir, one-way and two-way slabs, sir. One-way and two-way slabs, right? Difference between one-way slab and two-way slabs? Sir, as you know, one-way slab is supported by beams on two sides. Like, there is load distribution in one direction. And in two-way slab, the slab is generally supported by beams on all the four sides. Like, there is load distribution in two directions. And most importantly, sir, in one-way slab, the longer span by shorter span ratio is greater than 2, and in two-way slab, the longer span by shorter span ratio is less than equal to 2. What is strut column? Sorry, sir? What is strut column? Strut column? Sir, strut is a type of column, like strut, it is a strut. I said strut column. I don't know, sir. Okay. What is floating column? Floating column is like, sir, if suppose there is a G plus 3 apartment, the column which is like from the top of the, like from roof, it is ending in the first floor. Like it doesn't go till the ground floor. It is a floating column, sir. Okay. And floating column and strut column both are same. Okay, sir. Okay. What is neck column? I don't know, sir. You don't know about neck column? No, sir. Okay. How to calculate beam depth? Sir, beam depth is generally calculated by, like, if we take a room and the center to center distance between two columns is suppose 3 meters, and so the length divided by the span by 16 is a formula which is used to calculate the beam depth. Span by 16. 16, sir. Okay. Where we use isolated footings? Sir, isolated footing is generally used for small structures like G plus 3 or G plus 4, like where there is the soil bearing capacity is also good, like there is no like sandy soil or the bearing capacity is low and the structure is small, like it bears the load quite good. So in those structures we use isolated footings. What is the use of crank bar? Sir, crank bar is generally used in slabs, like on the supports, to reduce the negative bending moment which is coming at the supports. What is diaphragms in ETAPs? Sir, diaphragms is generally used in ETAPs, like if we, like, for example, we are designing a three-storied building and we use the common diaphragm to gather the CG of the whole structure in the same place. So that gives better results in analysis process. Okay. Difference between horizontal development and vertical development? Sorry, sir? Difference between horizontal development and vertical development? Development? Development. Sorry, don't know. Okay. What is FSI? Sir, FSI is floor space index. How to calculate? Sir, there is a formula like the plinth area of the building divided by, I can't recall it right now, but there is a formula for calculating the FSI. Okay. What is RERA? RERA is, sir, RERA is basically, the full form is Regulatory Real Estate Regulatory Authority of India. It is generally introduced in the year 2016. Like for example, if a promoter is like, or a developer, he is constructing a project like a three-story or four-story building, and if he gives a deadline like he will complete the project in 3 years, and the party who is like booking the like flats on that project, he doesn't like get it by 3 years, he or she can complain to the RERA office.
and this is the use of the RERA Act. Like the buyer and also the seller, they need to follow some rules. Like there is no undercut or something to like for the project. Sir. What salary you going to expect in next 5 years? Next 5 years, sir. Actually, I have I am. I don't know, sir. Like as per industry norms, like after 5 years, I want to see myself as a structural manager in any kind of MNC. So as per industry norms, okay. As per industry norms, you're going to accept whatever offer you're going to get, right? Okay. What technical skills you have? Sir, I have a good technical knowledge as well as good software skills. Like I know AutoCAD well. After that, ETABS, StatPro, and I am learning Revit as well, and some small softwares like Safe and RCDC. So these are the softwares I know. And apart from that, I've worked in sites, so I have a good knowledge in BBS making, like the bar bending schedule making, and quantity estimation as well. What is BBS? Bar bending schedule, sir. Bar bending schedules. Okay. Where we use two types of two side meshings in isolated footings. Two side meshings. Okay, upper and lower, in isolated footings. Okay. I can't recall it right okay. now, sir. What is the use of pedestals in footings? Pedestal is like it is a part of column. You can say as well. Like it is used for proper load distribution from column to footing. Like it acts as a barrier between the footing and the column. Okay, it is the barrier. But for what we use this? Sir, for proper load distribution from column to footing, sir. Okay, for proper load footing. Then why we not using for every footing? Every footings why we use? We didn't use pedestal. Sir, in case if it is a trapezoidal footing, then it avoids shear punching. So from for that we don't need to use the pedestal, but if it is rectangular footing, so for proper distribution we need to like use the pedestal. It helps to distribute the load efficiently. Okay. Where we use raft foundation? Sir, raft foundation is generally used like if the column to column distance is quite less, and there can be many combined footings. So then we can use the raft foundation, like if the soil bearing capacity is also low, and if the like the developer don't want to do pile foundation, like it is costly enough. So raft foundation can be a good option for that. What is property line? Property line is the sir line from the building line to the sir. Building line to the entrance, sir. Entrance of the property. Okay. What is super built-up area? Sir, super built-up area is generally the area, like the carpet area, plus the build-up area and the common amenities. Like if you are living in a society, there are some common amenities like lift, staircase, garden, gyms, etc. So these three things makes the super built-up area. Which software you like most and why? Sir, I like ETABS most because, sir, I have been planning to shift as a structural engineer. So ETABS generally, it is used to make the design of high-rise RCC buildings. So that's why, and also I have good knowledge in concrete structures. So that's why I love to like use ETABS. You love to work with ETABS, right? What is the full form of ETABS? Extended three-dimensional analysis of building systems. What is the file format of ETABS? Set dot edb. Dot edb. Okay. Last question from you. What's your hobby? Sir, watching sports and listening to music, sir. Okay. Watching which type of sports? Cricket, football, anything, sir. And which type of movie? Like I love to watch Hindi, English and Bengali, like three kinds of movies. Okay. Last time which movie you watched? Sir, Batman Begins. Sorry, Batman. Batman. Okay. Last time which book you read?
Sir, I have no fond of reading books, sir. Okay, you are not a reader, right? No, sir. Who was the director of that movie, Batman? Sir, Christopher Nolan. Okay, very good, Nasradeep. This was excellent interview. Today's performed very well. Okay, that's great. Thank you, sir. Okay. Sir, I have just mailed you the previous Yes, I'm project, going sir. to check your project. Okay. Okay. Let me check how is it done. पवन नहीं आया बिकॉज उसको पता था आज मॉक इंटरव्यू लगता है। देखो इसने बहुत अच्छा बनाया, मतलब एज कंपेयर टू जैसे पांचवा मॉडल है उसके हिसाब से दिस इज एक्सीलेंट। आपको क्या करना है अभी इस वीकेंड्स पे, क्या करना है? चौधरी प्रोजेक्ट बनाना है। क्या करना है? चौधरी प्रोजेक्ट बनाना है, ठीक है? वेरी गुड, ठीक है, अच्छा ट्राई किया है, थोड़ा सा बचा हुआ है, कर लो। सर, एक डाउट है। हाँ पूछो, जितने डाउट है सारे डाउट पूछो। सर, जो लिफ्ट का बगल में जो वॉल है ना, करेक्ट। तो उसका मतलब चार एंड में जो कॉलम है, तो मैं तो सर वो मॉडलिंग टेस्ट करके केस वर्क करके बना है। तो जब ये चारों कॉलम को ऊपर तक एक्सटेंड करने जा रहा है, तो सब हाँ। कॉलम सिलेक्ट हो जा रहा है। तो सर वो चारों ये को, चारों को, हाँ सर, ये जो वॉल के जो चारों कॉर्नर में है सर। ओके मीन्स दिस वन। हाँ करेक्ट, तो राइट। सब कुछ सर सिलेक्ट हो जा रहा है सर। हाँ तुम्हें इसको ऊपर तक लेके जाना है, राइट? ए ऐसे। सर, वो मामलियों का मतलब हेड तक है। ओके, तो उसके लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा, अलग फैमिली तैयार करना पड़ेगा। तुम जिस फैमिली से उसको बनाया हो ना, वो एक ही फैमिली है। तो फॉर दैट यू कैन जस्ट क्रिएट, लाइक डेफिनेटली यू हैव दिस वन, बट यू नीड टू क्रिएट अनदर वन, ठीक है? एंड ये क्या कॉलम से बनाया था कि क्या बोलते हैं, केस वर्क्स बनाया था ना? एक्सट्रूशन सर। ओके, बेटर यू कैन यूज दिस वन ना। ये कॉलम लिया और यू कैन यूज दिस वन, वॉट एवर साइज यू वॉन्ट यू कैन जस्ट गो एंड एडिट, ठीक है? दिस इज द राइट वे टू क्रिएट। एंड वॉट एवर हाइट यू वॉन्ट यू कैन जस्ट प्रोवाइड योर हाइट एज वेल एज यू कैन प्रोवाइड योर कॉलम साइज ऑल्सो। ये सर कॉलम ऑप्शन से बनाया। अच्छा यस, कॉलम ऑप्शन से, ठीक है, सिंपल कॉलम से। दूसरी चीज, मान लो तुम्हारा एक्सट्रूजन से ही मन है, ठीक है, एक्सट्रूजन से बनाते नहीं है बट एक्सट्रूजन से ही मन है, देन इन दैट केस जस्ट गो टू केस वर्स। ओके, अब यहाँ पे जैसे तुमने केस वर्स से बनाए होंगे सारे ना, हाँ सर, केस तो वर्क। जैसे कि एक केस वर्स से फैमिली बना दिया, तो दूसरा अगर चाहते हो कि उसको कुछ अलग फीचर देना है, तो उसको कॉलम दूसरा फैमिली ले लो। ओके, तो वो उस दूसरा फैमिली क्रिएट हो जाएगा। ये हमने फैमिली ले लिया, और नाउ यू कैन डू एक्सट्रूजन या फिर जो भी तुमको करना है, ये ले लिया। अब इसमें से जितने बनाओगे, मान लो दो बनाया, तो ये दोनों इस फैमिली के हो गए। ये हो गया। नाउ जस्ट फिनिश दिस, एंड इफ यू वांट टू चेंज दिस, आई थिंक दिस इज, अभी ये बना दिया, दोनों बना दिया। अब इन दोनों को जितना चेंज करना है करो। अब ये दोनों अलग फैमिली के हो गए ना, और ये इनका एक ही फैमिली है, तो अब बेशक वो तो तुम्हारा जाने ही वाला बात ना। हाँ सर। ठीक है, और और सर, और एक क्वेश्चन सर, हाँ वो बोलो। जो मतलब स्टेयर का जो मतलब माउंटी रूम है, तो उसमें सर कार्टन वॉल बनाना है, तो सर एक बार दिखा दीजिएगा सर हाँ, कार्टन यहाँ वॉल। पर हाँ सर, हाँ सर, ये वॉल से बनाया हुआ है। हाँ सर, वॉल सर। ओके, ठीक है, अगर इसको वॉल से बनाया हुआ है, तो पहले तो वॉल को हमें कट कर देना चाहिए, ठीक है? कैसे है कि अगर वॉल को कट नहीं करोगे, तो वो तुम्हें कैसे होगा कि प्रॉब्लम प्रॉब्लम क्या, तो दिखेगा नहीं एग्जैक्टली सी वॉल, ठीक अच्छा है? तो सपोज ये लिया हमने, और इन्हें एडिट प्रोफाइल कर दिया। अगर ये पूरे एक्चुअली इसमें कैसे करना था तुमको, तुम्हारे एक अलग काम करना पड़ेगा, तो अच्छा लगेगा। अलग काम ये है कि इस वॉल को और इस वॉल को रिमूव कर दो। एक दूसरी वॉल बनाओ इसके लिए, यहाँ पर जाके एक वॉल लो, डुप्लीकेट बना लो अलग से, और उस वॉल को सपोज तुमने बना दिया यहाँ से लेके, अच्छा रहेगा। टॉप व्यू में जाओ कि 3D में गलत बन जाता है। ये वाला लिया, दूसरा वाला, और ये लेने के बाद यहाँ से क्रिएट किया और यहाँ तक क्रिएट कर दिया। अब क्या करो, इसकी हाइट बढ़ा दो, हॉरिजॉन्टल
वट एवर हाइट यू वॉन्ट एक सिंगल हाइट रखो। तो सिंगल हाइट आपने रख दिया सपोज 30 फीट, आई थिंक जरूरत होगा अपने को, ये कर दिया, इतना तो कर ही लोगे। इसके बाद बस यहाँ पर जाओ, इसके बाद एडिट प्रोफाइल, और यहाँ पर जाने के बाद सपोज ये ऐसा बना दिया, ऐसा कर दिया, ठीक है। या फिर आप फ्रंट व्यू में जाके एकदम एक्यूरेसी के साथ भी कर सकते हो। नाउ आफ्टर दिस जस्ट गो टू वॉल एंड टेक फ्रॉम हियर योर कर्टेन वॉल, आई कैन क्रिएट कर्टेन वॉल एंड देन गो टू हियर, सेलेक्ट योर कर्टेन वॉल, यू कैन पुट फ्रॉम हाइट फ्रॉम हियर और यू कैन जस्ट एक्सटेंड बाय योर सेल्फ ऑल्सो एंड यू कैन जस्ट एक्सटेंड फ्रॉम। समझ आया क्या संदीप? हाँ सर। अब इसके अंदर ग्रिड कैसे डालोगे? सॉरी सर, इसके अंदर ग्रिड्स कैसे डालोगे, मूलियंस वगैरह? मूलियन? हाँ सर, वो तो मूलियन तो डाल सकते हैं, मतलब कैसे? सर एडिट में जाके सर, एडिट में जाके, राइट। और दूसरा ऑप्शन है, मान लो कि जैसे कहीं के जगह पर डिजाइन में देखोगे थोड़ा सा यहाँ से आया हुआ है फिर कट हुआ है मूलियन, ठीक है, उस केस में यहाँ पर आर्किटेक्चर में चले जाना और यहाँ पर तुम्हें एक लाइक यहाँ पर देखो मिलेगा कर्टन ग्रिड, ये खुद से बनाया हुआ ग्रिड है, ठीक है। तो इस ग्रिड को ले लिया और इस ग्रिड को लेके देखो यहाँ पर ऑल करोगे तो जहाँ जहाँ क्लिक करोगे पूरी पर हो जाएगा, बट आई सेड वन सेगमेंट, तो एक जगह जहाँ पर भी क्लिक कर दोगे वहाँ पर सपोज हमने ये कर दिया, देखो यहाँ पर एक ग्रिड तैयार हो गया और उसके बाद एक ग्रिड हमने डाल दिया यहाँ पर, इस अप टू यू कि आप कहाँ पर रखना चाह रहे हो। और इसके बाद एक ऑल कर दिया ऊपर से नीचे तक ग्रिड लगाने के लिए, कांच यहाँ से अलग हो गया, यहाँ पर अलग हो गया और हमें चाहिए यहाँ पर, ये बन गया। तो अभी हम देखो ग्रिड्स दिख रही होंगी, एक ग्रिड ये हो गया, एक ग्रिड ये हो गया और एक ग्रिड ऐसा हो गया। अब इसमें तुम अपना खुद का मूलियन लगा सकते हो, जैसे कि एडिट टाइम में जाओगे तो वहाँ तो बाई डिफॉल्ट सबका अलग अलग लगेगा, यहाँ मूलियंस पे जाओ और मूलियंस पे एनेबल अगर ऑल करोगे सब पे लग जाएगा, केवल ग्रिड लाइन पे चाहिए, ऐसे क्लिक करो, ये देखो सारे मूलियंस लग गए नीचे से ऊपर तक। और तो यहाँ पर कैसे होगा, तुम अपना हाइट खुद से डिसाइड कर सकते हो कि मैं इतने इतने हाइट पर लगाना चाहता हूँ अपने मूलियंस को, इधर भी लगाना इधर भी ग्रिड लगा दो, इधर लगाना इधर ग्रिड लगा दो, बीच में मान लो कि तुम्हें केवल हाफ में चाहिए हाफ में नहीं चाहिए, तो फिर क्या करो, फिर उसके बाद डायरेक्ट नहीं लगेगा ना, नहीं ग्रिड बना दो इस पर, कैसे यहाँ पर जाओ ग्रिड पे और ग्रिड पे आने के बाद वन सेगमेंट और केवल वन सेगमेंट में केवल वन साइड लो, ये ले लिया, ऐसा अपना जो कल का चौधरी प्रोजेक्ट जो बनाना है आपको उसमें ऐसा है, और इसमें से केवल ग्रिड लाइन केवल एक पर बनाना है, ये देखो, ये समझ आया क्या? हाफ पे बनाया, हाफ पे छोड़ दिया ना, ठीक है। तो इस तरीके से, और कोई डाउट नहीं सर? ठीक है। और सर ये तो इनस्केप से मतलब रेंडर करना पड़ेगा? इनस्केप से रेंडर करोगे तो बेस्ट रेंडरिंग मिलेगी तुमको, ओके सर, एज कम्पेयर टू क्या बोलते हैं दूसरे सॉफ्टवेयर से, ठीक है। अभी कल हमें क्या करना है, चौधरी प्रोजेक्ट बनाना है, ठीक है। चौधरी प्रोजेक्ट थोड़ा सा एक तरीके से अच्छा प्रोजेक्ट है, आपको दिया था या है, होता है ना सबके पास चौधरी प्रोजेक्ट, होगा ना चौधरी प्रोजेक्ट है कि नहीं तुम्हारे पास? हाँ सर है। हाँ, तो उसमें एग्जैक्टली जो बनाना है ये है कि कैसा बनाना है 3D, वो देख लो, एग्जैक्टली हमें यहाँ तक पहुँचाना है, इस लेवल तक पहुँचना है, टाइम लगेगा, टेक योर टाइम, सैटरडे संडे दोनों दिन ले लो, ठीक है, ऐसे ये बना लो, ओके सर। इसमें ऐसा कुछ लग रहा है जो मैंने जो नहीं बना पाओगे? आई कैन हेल्प फॉर दैट। ऐसा रेंडर तो बहुत अच्छे से मतलब किया है। रेंडर छोड़ दो, बाकी मॉडल बना लोगे? हाँ सर मॉडल तो बना, एक्चुअली रेंडर में फोटोशॉप भी यूज हुआ है इसमें, ठीक है। तो रेंडर पे वैसे तो इनस्केप दे देगा, इससे भी चक दे सकता है, ये देखो अभी जो अपन ने पढ़ा अभी जस्ट मूलियन, वही वाला मूलियन है ये, और ये तो कांच का पूरा पूरा बना है, ये एक्सट्रूजन से बना है, ये भी सारा एक्सट्रूजन से बना हुआ है, स्टेयर केस के लिए फ्लोर ले लेना, हाइट बस हो गया, सिंपल आई थिंक बन जाएगा, राइट? हाँ सर। अच्छा, बस इतना ही करना है हमें और दो लेक्चर्स वॉच करने हैं, एक लेक्चर नंबर 11 एक लेक्चर नंबर 12। और लेक्चर 10 तक वॉच किया कि नहीं, सही से बताना सर? 9 तक किया हुआ है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, अगर 9 तक किया हुआ है तो एक लेक्चर और वॉच कर लेना एक्स्ट्रा, मतलब 10 तो करोगे ही करोगे, 11 कर लेना, बराबर मत करना केवल एक लेक्चर, ठीक है, आराम से करो, बट अच्छे से करो,
चलो निधि, आप पहुंच गए अपने घर पे? हाँ सर, पहुंच गई। ओके, सो आर यू रेडी फॉर ए मॉक? यस सर। निधि, इंट्रोड्यूस योर सेल्फ. हेलो सर, फर्स्ट ऑफ ऑल गुड इवनिंग। आई एम निधि, करेंटली वर्किंग एज अ स्ट्रक्चरल इंजीनियर इन रिधि वेंचर्स। इट इज़ अ रियल एस्टेट कंपनी लोकेटेड इन बैंगलोर। एंड बिफोर दैट आई हैड डन 4 मंथ इंटर्नशिप इन LNT एंड टू मंथ साइट इंटर्नशिप्स एज माई समर वेकेशंस इन कॉलेज। एंड डन माई BTech फ्रॉम DDIT नडियाल। या ओके, और TDIT नडियाल, एंड आफ्टर दैट यू जस्ट ज्वाइन द योर LNT, एंड आफ्टर दैट ईयर, राइट? और ईयर पास करेक्ट। आउट ईयर? 2020। ओके, एंड वेर यू वांट, लाइक हाउ मच सैलरी यू एक्सपेक्ट इन योर नेक्स्ट 5 इयर्स? नेक्स्ट 5 इयर्स सैलरी आई एम एक्सपेक्टिंग दैट मच सो दैट आई डोंट हैव टू थिंक अबाउट सैलरी व्हेन आई एम वर्किंग। ओके, ग्रेट. ओके निधि, बीम इज अ टेंशन मेंबर और कॉम्प्रेशन मेंबर? बीम टेंशन मेंबर कंप्रेशन सम इन सपोर्ट्स इट इज लाइक इट इज कंप्रेशन मेंबर। बीम इज अ कॉम्प्रेशन मेंबर? समटाइम्स इट इज कंप्रेशन लाइक इन सम सेक्शन इट इज कंप्रेशन एंड अदर इन टेंशन। वेयर एवर इट इज इन टेंशन वी प्रोवाइड एक्स्ट्रा रेनफोर्समेंट्स। मीन्स समटाइम्स दिस इज कॉम्प्रेशन एंड समटाइम्स दिस टेंशन. या Sure, or like you're confused? कंफ्यूज। Okay, this is a flexural member, means tension member and हाँ compression member both. यस यस I was trying to confuse you both. Like I think Sarudeep also they gave the wrong answer. What is neck column? नेक कॉलम। Yeah. आई हैव नो आइडिया। Okay. What is strap beam? Strap beam. स्ट्रैप बीम। स्ट्रैप बीम बेसिकली इट इज इन फुटिंग। हाँ, कनेक्टिंग टू फुटिंग बाय अ स्ट्रैप विच इज कॉल्ड अ स्ट्रैप बीम। What is strut column? स्ट्रैप कॉलम। नो आई हैव नो आइडिया। What is floating column? फ्लोटिंग कॉलम इज विच डोंट हैव इट्स ओन फुटिंग। वी प्रोवाइड इन बिटवीन फ्लोर्स फॉर सपोर्ट समवेयर वी नीड। For what, like for what is the need of that? Sometimes we need support in and we but it is not that much required to put footing. Not it, that column is not having that much load coming on it, so we provide Okay. footing. Floating column and strut column both are same. Okay. Okay, and what is the use of steel in RCC structures? स्टील आरसीसी स्ट्रक्चर सिंस वी नो कॉन्क्रीट इज लाइक कंप्रेशन कॉन्क्रीट इज गुड इन कंप्रेशन बट समटाइम्स वी नो दैट एंड वीक इन टेंशन सो टू स्टेबलाइज इट टू यू नो टू मेक इट गुड इन टेंशन एज वेल वी प्रोवाइड स्टील। कार्बन परसेंटेज इन Fe500 स्टील? ओके, कार्बन परसेंटेज नो आइडिया। ओके, डिफरेंस बिटवीन स्टील एंड आयरन? स्टील एंड आयरन। स्टील इज कॉम्बिनेशन ऑफ डिफरेंट मटेरियल्स एंड आयरन इज प्योर। आयरन इज प्योर। व्हाट इज द डिफरेंट मटेरियल? दैट इज डिफिकल्ट टू आंसर फॉर मी राइट नाउ। ओके, वेर वी यूज पाइल फुटिंग्स? पाइल फुटिंग्स देर आर क्राइटेरिया। फर्स्टली वेन वी फाइंड देर इज ब्लैक कॉटन सॉयल। सेकेंडली वी आर गोइंग फॉर हाई राइज बिल्डिंग। या वेर वी यूज सेकेंडरी बीम्स? सेकेंडरी बीम्स वेर वी कैन प्रोवाइड कॉलम्स एंड बीम इज नेसेसरी। वी प्रोवाइड बीम ऑन सपोर्ट ऑफ प्राइमरी बीम्स। ओके, मीन्स रिपीट द आंसर? वेयर वी कांट प्रोवाइड कॉलम्स सो वी प्रोवाइड बीम ऑन द सपोर्ट ऑफ प्राइमरी बीम्स।
Okay, and where which territory mean? where we can't provide secondary beam. So on support of secondary beam, we provide tertiary beam. Okay, and where we use hidden beam? Where we don't want projection on the ground, on the below floor. Okay, and what is the advantage of hidden beams? Hidden beams is that on the ground, like on the down floor, we, first of all, we are not, that projection is not visible, and another, it is it is supporting the load to transfer to the supporting beams and then column and then. Okay. Types of column based on loading. Based on loading. No. Okay. What is axial load? Axial load is directly point load kind of thing that what we represent. That is on the point it is coming, so it is axial. Okay, point load is called axial load. Yeah, yes. Sure. I think so. Okay. How to decide column size? To decide column size. Based on load, whatever we can calculate. According to that, if whatever dimensions we have thought is not satisfying, then we need to increase or decrease accordingly. What is the common difference between response spectrum analysis and there is a time history analysis? Response spectrum analysis and time history. So time history is done very rarely because it is highly, if you are doing that, reinforcement is going beyond some range, and response spectrum is we do when we are doing a high rise building for high, like zone 5, zone 4. Okay, that is okay, but difference, common difference, I want to know. Difference. Or you can say what is, you can define what is response spectrum and what is time history, that will be also okay. Okay, so time history is we select a particular earthquake data that we use in that analysis, and response spectrum is we don't use a particular data, but we give according to whatever zone it is. So according to me, this is the difference. Okay, why should I hire you, Nidhi? You should hire me because I can do any work given to me to best accuracy. Okay, what is the advantage of AutoCAD? Advantage of AutoCAD is, till now what I know is there is no disadvantage of AutoCAD. You can find any modifications in other software. I can say that with my experience because I know Revit now and ETABS, and so there are some modifications which on working on them I can see that okay, this should be the next updated version, this correction, it updation, it should be there. But in AutoCAD everything is very user friendly, so I guess yes. That is okay, but if you want to give the points, what is the advantage? Advantage, okay, we can do electrical layout also, we can do structural drafting also, and we can do mechanical, we can do like everything we can do in AutoCAD. So yes, analysis also we can do. No, not analysis, but yes, final result is in AutoCAD. Okay, you can say accuracies, time saving. This is the advantage, no? Okay, okay, yes. Okay. And what is FSI and how to calculate FSI? FSI is floor index ratio, and we are calculating that with build-up area divided by that number of, I guess. I'm not. Okay, you're not sure, no? I'm not sure. And what is FAR? Floor area ratio. Floor area ratio. And how to calculate that? So area ratio. See, I area of a particular floor divided by total build-up area. Okay. Standard size what we provide for plinth. Beam. Plinth beam. Yeah. Plinth beam. Standard size is 1 meter by. If I'm talking about depth. I'm talking about depth and width. Okay, so yes, for G+2, I'm telling 1 foot by 9 inches. Mixed proportion of M25. M25, 1 5 10. No, sorry. This is
I can't recall that. You know, but right now you're not like. हाँ, I can't recall that. हाँ, Yes, and M15? 1510. 1510. No. M15, I'm talking of M15. 1510. 136. Okay, I'm super confused. Yeah, you are right. Okay, no issue. 1510 is like we use sometimes for PCC only. Okay, this is the biggest, very bigger like ratio. Okay. Okay, and what is the mixed proportion of M30? Now I will say nothing. I don't know. You can say when we go for maximum means more than M25, then okay, huh. We go for mixed proportions. Okay, yes, huh. Okay. Okay, good, Anidhi. This was a nice interview, but I think you are not comfortable right now. That's why you, some answers you like give the wrong sense, right? Yeah, kind of. Okay, no issue. And सबने अच्छा किया लगभग लगभग, ठीक है. रॉय, तुमने आज काफी अच्छा रिस्पांस तुम्हारा था, ठीक है. यू गॉट 7.5, ठीक है. दिस वाज एक्सीलेंट, जो तुम्हारा अब तक का शायद मैक्सिमम रहा है. स्वरदीप गॉट 7 एंड निधि गॉट 6, तो ये आपका स्कोर रहा है. होप आपने रैपिड अच्छा से कर रहे हो, ठीक है. अभी क्या करना है, हमको केवल एक लेक्चर वॉच करना है, 2 दिन में एक लेक्चर, मतलब कितना कंफर्टेबल के साथ वॉच करना है, लेक्चर नंबर 11. और उसके बाद क्या करना है, चौधरी प्रोजेक्ट बनाना है. लेकिन चौधरी प्रोजेक्ट में कोई कमी मत करना, ठीक है. इतना बेहतरीन बनाने की कोशिश करना, जैसा है वैसा बनाने की कोशिश करना. 2 घंटे, 3 घंटे, 4 घंटे लगने देना जो लगेगा. अभी काफ़ी अच्छा कर रहे हो, ठीक है. अब जैसे कि इन्होंने बोला कि सुरदीप ने बोला कि मुझे नहीं पता लगता कि रैबिट का यूज़ है, ठीक है. रैबिट का बहुत ज़्यादा यूज़ है फॉर लाइक एस्थेटिकल प्रेजेंटेशन रिक्वायर्ड, कि तुम चाहे स्ट्रक्चर इंजीनियर हो चाहे तुम बीम इंजीनियर हो, तुमको एस्थेटिकल रिप्रेजेंटेशन चाहिए चाहिए होता है. सो यू कैन से कि क्या बोलते हैं इसका, है तो फिर मैंने पढ़ लिया, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है. एंड सबसे बड़ी चीज़ उसमें रैबिट में दो पार्ट है, एक तो आर्किटेक्चर, एक स्ट्रक्चर्स. स्ट्रक्चर्स फ्यूचर है, आपको पता होना चाहिए. अभी सब हम लोग क्या कर रहे हैं, 2D में डिटेलिंग्स दे रहे हैं, बट आने वाले टाइम में सभी लोग 3D स्ट्रक्चर डिटेलिंग्स देंगे. तो ऑलरेडी दे रहे हैं, एक्चुअली आने वाले क्या ऑलरेडी दे रहे हैं, बट और भी ज़्यादा बढ़ेंगे. तो जैसे जैसे बढ़ेंगे इसकी डिमांड बढ़ती चली जाएगी, तो आप एक क्या बोलते हैं यूनिक पर्सन रहेंगे इस इंडस्ट्री में आने वाले टाइम पे. सो यू कैन से ये रहा. किसी कुछ डाउट है, कुछ कंफ्यूजन है, पूछो. सर, टेरिटरी बीम क्या है? गूगल पे नहीं मिल रहा है सर. ठीक है, टेरिटरी बीम क्या होता है? सॉरी दीप, तुम बताओ. मुझे भी पता नहीं है सर. ओके, निधि तुम बताओ. सर, बीम के 3 ही टाइप होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी. जो आप बोल रहे हैं, तो प्राइमरी बीम जो रहता है दोनों कॉलम पे अटैच रहता है, और जो सेकेंडरी बीम रहता है वो 2 प्राइमरी बीम पे अटैच रहता है, और जो टर्शरी बीम रहता है वो 2 सेकेंडरी बीम के बीच उस तरह से. एग्जैक्टली. जब ग्रिड जैसा पूरा बनाने का माहौल आ जाए, वहाँ पर टेरिटरी बीम को बनाते हैं. उससे क्या हो जाता है कि आपको जैसे बहुत लॉन्गर स्पेन जाना है ना, तो जब बहुत लॉन्गर स्पेन जाना है तो एक तो ऐसे चले गया कि भाई बीम बीम, फिर उसके बीच में सेकेंडरी बीम डालना पड़ता है. और लॉन्गर जाना है तो, और लॉन्गर जाना है तो सेकेंडरी बीम को भी बीच बीच में डिवाइड कर देते हैं, तो क्या हो जाता है, वो टेरिटरी बीम हो जाता है, जो थर्ड बीम जिसको तुम बोलते हो. ठीक है रॉय? रॉय, और कोई डाउट है किसी को? सॉरी. यस सर. ठीक है, ये तो ये क्या बोलते हैं, थर्ड स्टेप्स ऑफ बीम है ये टेरिटरी बीम्स. सरदीप, कोई डाउट, कुछ कंफ्यूजन? ठीक है, नहीं है. हाँ सर. ओके, ग्रेट. तो अभी आपको क्या करना है, चौधरी प्रोजेक्ट बनाना है. आराम से डेडिकेशन के साथ बेस्ट क्वालिटी का बनाइएगा, जैसा अभी आप लोगों ने किया हुआ है. काफ़ी अच्छा कर रहे हो रैबिट में, और आई थिंक चौधरी प्रोजेक्ट करने के बाद आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस रेज हो जाएगा कि यस, मैं एक प्रोजेक्ट कर सकता हूँ, कर सकती हूँ. और बस उसके बाद तो आप डेफिनेटली जब कर गए, तो नेक्स्ट स्टेप ये होता है कि आप रेंडर पे काम करना है. बट रेंडर पे काम करने से पहले मॉडल पे काम करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है. जैसे कि अभी इन्होंने बहुत अच्छा आज बनाया है निधि ने, और होप आप लोगों ने भी, अभी सॉरी दीप ने भी काफ़ी अच्छा बनाया है. रॉय अभी नहीं बना पाया उतना अच्छा, बट होप ट्राई करेंगे तो हो जाएगा, ठीक है. अभी तो 3-4 दिन ही हुआ हमें, बट अच्छा चल रहा है. हाँ बोलो निधि. सर, मेरे को ना, मैं ये मॉडल तो मेरे को ऐसा लग रहा है हो जाएगा, लेकिन जब मैं इसमें मटेरियल लगाने जाती हूँ ना, तो उसमें ऐसा पूरे में ही फैल जाता है. वो एक पेंट लगाने की मैंने कोशिश करी थी, वो जो एक्सट्रूजन मैंने किया है उसमें पूरे वॉल पे ही नेवी ब्लू कलर हो गया था. वो मेरे को नहीं, पेंट हम ऐसे पर्टिकुलरली उठा के हम पेंट कर सकते हैं एक उस पे, बट अगर मेरे को मटेरियल ही पूरा उसमें लगाना हो तो मैं कैसे लगाऊंगी? पूरा मटेरियल मतलब कि पूरे फेस पे मटेरियल लगाना है? हाँ, एक फेस पे, जैसे एक साइड वॉल है पूरा, मेरे को उसमें क्रीम कलर करना है, तो मैं कैसे करूंगी उसमें? ओके, सपोज ये तुम्हें केवल इस प्रोजेक्ट पर करना है, यहाँ करना है, राइट? हाँ,
ठीक है, उसके लिए तुमको फिर मॉडिफाई में पहले तो पेंट तुम्हारा बना रहना चाहिए, ठीक है। मैनेज पे ओके जाके पहले तुम्हें पेंट बनाना पड़ेगा, उसमें कोई भी कम्प्रोमाइज नहीं। इवन पेंट में भी ना यहाँ पर आओगे तो तुम्हें थोड़े अच्छे टाइप के पेंट भी मिल जाएंगे। यहाँ पे चले जाना, ये देखो यहाँ से तो क्रिएट न्यू मटेरियल तो बना ही लोगे, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर चले जाना, यहाँ पर थोड़ी अच्छे क्वालिटी का मटेरियल मिल जाएंगे। ये देखो यहाँ पर होता है एसेट लाइब्रेरी, ठीक है। तो ये लाइब्रेरी में बहुत ढेर सारे टाइप्स के मटेरियल दे रखे हैं, जैसे कि अगर हम बात करें कि इसमें इसको थोड़ा सा फिजिकल एसेट, ठीक है, तो इसमें से इनको बड़ा कर लो। तो इसमें ये देखो बहुत ढेर सारे व्हाइट, क्रीम, येलो, येलो, सब अलग अलग टाइप्स के मटेरियल है, तो तुमको क्रिएट करना पड़ेगा। तो क्रिएट करने के लिए बस यहाँ से क्लिक करो, पहले क्रिएट न्यू मटेरियल कर लो, और न्यू मटेरियल के लिए डिफॉल्ट न्यू मटेरियल नाम दे दो या फिर कुछ भी नाम दे सकते हो उसको। और उसके बाद ऐसे लाइब्रेरी में जाओ और यहाँ पर जो तुम्हें अच्छा लगे, यहाँ पर बहुत ढेर सारे मटेरियल्स हैं। जैसे तुमने बोला क्रीम कलर, तो सपोज हमने क्रीम कलर का ये है और एक ग्रे कलर का ये है, तो इसको डबल क्लिक कर दो। जैसे ही डबल क्लिक करोगे ना, ये आ चुका है यहाँ पर, ये देखो आ गया एग्जैक्टली, ये मटेरियल है, ठीक है। अब इस मटेरियल को भी तुम और एडिट कर सकते हो, जैसे कि अगर इसको मान लो कि मैंने अभी बन चुका है, हमने अब लिया और ओके किया, डिफॉल्ट न्यू मटेरियल नाम याद रखो या फिर उसका रीनेम कर दो। फिर मॉडिफाई में जाओ और यहाँ पर एक पेंट ऑप्शन होता है, ठीक है। पेंट ऑप्शन में जाओगे तो यहाँ पर डिफॉल्ट न्यू मटेरियल आ जाएगा, या फिर इसका नाम दे दो वॉल पेंट, तो यहाँ पर सर्च कर सकते हो ना उस टाइम पे जब ज़्यादा मटेरियल हो जाएगा। बस इसको लिया और इसको लेकर लगा दिया, ये देखो, ठीक है। अब अगर तुम बोल रहे हो कि नहीं सर मैं तो हाफ में लगाना चाह रही हूँ, ठीक है, तो फिर क्या करना पड़ेगा, इस वॉल को बीच से ब्रेक करना पड़ेगा, ठीक है। ब्रेक मतलब वो कट नहीं जाएगा वो वॉल, जस्ट हाँ। तो उसके लिए जैसे कि इनका ये हो गया, और सपोज मुझे इस वॉल पे लगाना है ऊपर वाले पे, तो मैंने क्या किया, इसको जस्ट गया यहाँ पे स्प्लिट कर दिया, कौन सा काटा पता नहीं, चलो कोई ये अलग वॉल है, इस पे कर लेते हैं। तो अब इस पे लगाना है, तो इससे आराम से जाओ पेंट, और पेंट लेने के बाद ये कर दिया। अब तुमने इसको लगाया, बट लगाने के बाद तुमको ऐसा लग रहा है कि दिख ही नहीं रहा है, इसकी विजिबिलिटी नहीं हो रही है मटेरियल की ना, थोड़ा ऐसा कि बहुत दूर से देख रहे हो, समझ नहीं आ रहा है कि कटा है कि नहीं, ठीक है। ऑलरेडी सही है, बट थोड़ा और अच्छे से विजिबिलिटी दिखे, तो उसके लिए इसकी स्केल को बढ़ा दो, ठीक है। स्केल को कैसे बढ़ाएंगे, मैंने यहाँ पर मैनेज पे जाओ, मॉडिफाई में जाओ, सब कुछ यहीं पर होगा, डिफॉल्ट नहीं मटेरियल, इस इमेज के ऊपर डबल क्लिक कर दो। अगर ये इमेज गूगल से भी लाए हो तो भी, और अदरवाइज एसेट लाइब्रेरी से लाए हो तो भी, एसेट लाइब्रेरी से आसान लगता है क्योंकि इसके अंदर बना हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर जाना और इस पे यहाँ पर नीचे स्केल का ऑप्शन देगा, ये देखो स्केल है, अब स्केल में 2 फीट चल रहा है, इसको जैसे तुम 4 फीट कर दोगे, मतलब स्केल बड़ा कर दो, और तुमने हॉरिजॉन्टल में भी स्केल बड़ा कर दिया। अब ये जो मटेरियल है ये बड़े बड़े हो जाएंगे ना। और उसके अलावा ये तो छोटा सा काम हो गया, इसके अलावा तुमने और डिफरेंट न्यू मटेरियल डिफाइन कर लिया। अब फिर से यहाँ पर चले गए, और इसके अंदर ना आज गो तो हो लेना सारे मटेरियल से, क्योंकि इतने ढेर से मटेरियल पता रहना चाहिए ना कि हमारे पास कौन सा मटेरियल है। देखो इसके अंदर मटेरियल यहाँ है, लगभग 1000 के आसपास मटेरियल होंगे मुझे लगता है, ठीक है। तो सारे मटेरियल जब हमको पता रहेंगे, सपोज भी हमने ये मटेरियल डबल क्लिक किया, आ चुका है न्यू मटेरियल, कुछ चेंज वेंज करना है, ठीक है, अभी टाइल यूज कर सकते हो ना इसको, ठीक है। ऐसे आपको ऐसे लाइब्रेरी से जाके पूरा देखना पड़ेगा, और फिर उसमें और भी बहुत सी चीज़ें हैं इसके अंदर, आगे लेक्चर में पढ़ोगे क्या बोलते हैं, जैसे कि ये तो हो गया, उसके यहाँ पर ग्राफिक्स पे आया, ठीक है। अगर तुम चाहते हो कि कुछ बैकग्राउंड में भी कुछ जैसे दिखे, कुछ ऐसे कि कुछ लगा हुआ इमेज है, ठीक है, ट्रांसपेरेंसी टाइप का, ठीक है, तो वो यहाँ से ऐड कर सकते हो उस इमेज को, ठीक है, टेक्सचर यहाँ से कर सकते हो। प्लस सेटिंग कुछ ऐसे दिखे, छाया जैसा दिखे कुछ, जैसे कि बाइक का या फिर कार का कुछ वॉल में प्रिंट दिखता रहे, तो उसके लिए भी आप यहाँ से इसको इंक्रीज कर सकते हो। तो इसको पूरा का पूरा गो थ्रू हो जाओ इससे, तो पूरा समझ आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर इसके अंदर जाओगे बम्प हेड, बम्प मतलब होता है खुरदुरापन, जैसे कोई मटेरियल है उसमें चाहते हो कि खुरदुरा रहे, तो यू कैन ऑन दिस वन, टिंट टिंट मतलब बाहर निकला रहे, तो ये टिंट ऑन कर लो, ठीक है। एक बार इसको कर करके देखना पड़ेगा 5-6 घंटे के लिए ना। ये अच्छा, अब इसमें जैसे हमें पेंट लगाना है, पेंट के डिफरेंट डिफरेंट कलर्स है, तो वो हम गूगल से ही कलर सेलेक्ट करके वही पेंट ऐसे अपना न्यू पेंट बना के उसको डाल हाँ, सकते देखो यार, तो तुम्हारे पास दो ऑप्शन दिया मैंने, एक ऑप्शन क्या है कि यहाँ पर गए क्रिएट न्यू मटेरियल, और यहाँ पर इमेज का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। अब जो तुम्हारे पास इमेज है वो इमेज क्या बोलते हैं, जैसे मान लो डेस्कटॉप पर इमेज है, क्या कोई इमेज ही नहीं है, ठीक है। अगर कोई मटेरियल है आपके पास, ठीक है,
नहीं नहीं वो मैं समझ गई, मैं बस हाँ इसलिए पूछ रही थी कि क्या पता कोई और तरीका भी हो इसमें। नहीं, यही तरीका है, इसी से तुमको, ये देखो इमेज यहाँ पर आ गया, और इस इमेज को छोटा बड़ा करना है तो डबल क्लिक करके स्केल बढ़ा दोगे, ग्लो वगैरह बढ़ाना है तो ग्लो, मतलब चमक बढ़ाना है मटेरियल का, मटेरियल का चमक अप्लाई, मटेरियल बनाना पड़ेगा, इसमें कोई वो नहीं कंप्रोमाइज होगा, ठीक है। और उसके बाद ऐसे अदरवाइज अगर तुम गूगल से नहीं वे डाउनलोड करना चाहते हो, तब ये देखो दूसरा ऑप्शन तुमको बता रही है, बहुत काम का ऑप्शन है ये, एसेट लाइब्रेरी बोलते हैं इसको, तो ये बाय डिफॉल्ट मटेरियल बने हुए हैं। ठीक है, हाँ मैं इसको चेक करूंगी पहले। और ये जो हमने ये वाला वॉल आपने यहाँ पे कट करके बनाया कारपेट, क्या वो था ना वो हाँ वॉल, हाँ उसमें सर उसमें मैं ग्लास लगाना है कि उसको कोई जरूरत नहीं है वो ठीक है ऐसे? कहाँ पर वो इसको रोटेट कीजिए ये वाला, हाँ लगा दिया स्टेयरकेस। हमने ग्लास ऑलरेडी, अच्छा ये देखो यहाँ पर ग्लास लगाओ ना, ग्लास लगा के ही किया हमने उसके अंदर ओके, फिर, हाँ हाँ और इसके ठीक अंदर ये देखा था क्या तुमने मैंने कैसे किया, ये बहुत काम हाँ है हाँ सर। ये मैंने अपना ये अपने में भी बनाया है मैंने। ओके, तो इसको हमने बाहर से बनाया ना, इसका ग्रिड यहाँ से बनाया ग्रिड, इसका क्या बोलते हैं ना, तो हाँ यहाँ से इसको ट्राई करना है। चलो ठीक है, ठीक है सर, ओके, चलो सभी लोग चौधरी प्रोजेक्ट बनाओ और उसके बाद लेक्चर नंबर 11 करो, फिर हम लोग मंडे को मिलेंगे, फिर आगे कंटिन्यू करेंगे, जो भी डाउट रहेगा ग्रुप में पूछते रहना, ठीक है।